अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या अल्लाह पाक, हमने नबी पाक पर दरूद भेजा है, अपनी ज़ात पे कबूल व मंजूर अता फरमा। मेरे दोस्तों, कसरत दरूद पाक, कसरत से दरूद पढ़ा करें, रोज़ाना दरूद पढ़ा करें, क्योंकि ये वाहिद इबादत है जो डायरेक्ट जाती है। क्यों? अगर फरिश्ते अल्लाह कहता है फरिश्ते नबी पे दरूद भेज रहे हैं, ऐ ईमान वालो आप भी नबी पे दरूद भेजो। तो नबी पे दरूद भेजना जो है वो बहुत अफजल होता है। मैं आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले बलगमी खांसी का इलाज, बलगमी खांसी कैसे ठीक हो सकती है। पहली, ये मग्गा है जिसे फिलफिल दराज कहा जाता है। मग्गा को पीस लें। अगर आपने 50 ग्राम मग्गे पीसी हैं तो 1 तोला कलवंजी डाल लें। इन दोनों को शहद में मिला लें और रोज़ाना सुबह शाम 1 छोटी चम्मच चाट लिया करें, या गर्म दूध में पत्ती डालनी, बलगम है दूध में पत्ती डालनी है, या गर्म पानी से खा लिया करें। फेफड़ों की कमज़ोरी ख़त्म करता है। मेरे दोस्तों, बार बार खांसी आने को ठीक करता है। सारी रात अगर आपको खांसी है, फिलफिल दराज जो है, गर्म है, खुश्क है, ये खांसी की दवाओं में इस्तेमाल होती है। मग्गा, कलवंजी और शहद। ये 100 ग्राम है तो ये 2 तोले ले ले। अगर ये 50 ग्राम है तो ये 1 तोला बोलते हैं। आजमाया हुआ टोटका है। शहद में मिक्स करें। बलगम के लिए बहुत मुफीद है, खांसी के लिए बहुत मुफीद है, जोड़ों के दर्द के लिए बहुत मुफीद है, सोज वर्म के लिए बहुत मुफीद है। शफा देने वाली अल्लाह की ज़ात है। बहुत से दोस्त कहते हैं सर्दियों में खांसी लग जाती है। मेरे दोस्तों, खांसी चावलों के साथ ठंडा पानी पीने से लग जाती है। सर्दियों में कसरत चावलों से खांसी लग जाती है, बड़े गोश्त से लग जाती है। अगर आप इससे छुटकारा चाहते हैं, पानी गर्म पिया करें और ये जो टोटका मैंने बताया है ये इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला ठीक होगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। मज़ीद वीडियो मैं आपको बना के देता रहूँगा। और मैं आपको बताऊँ कि अक्सर लोग कहते हैं कि हकीम साहब आप फ़ोन नहीं उठाते। सर, फ़ोनों की ट्रैफिक जो है, फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा होती है। हम ज़रूर हर बंदे की कॉल पिक करते हैं। आप जब व्हाट्सएप पे कॉल करते हैं, व्हाट्सएप पे 5-5 हज़ार कॉलें आ चुकी होती हैं। इतना व्हाट्सएप पे मेरी ट्रैफिक होती है, फिर एक एक को जवाब देना होता है, देर लग जाती है। नाम हकीम बाबर मेरा याद रखिएगा। इंशाल्लाह ताला कोई भी मसला हो, किसी किस्म का हो, जोड़ों का दर्द हो, इसाबी कमज़ोरी हो, मर्दाना कमज़ोरी हो, नफस का ढीलापन हो, कतरे आते हों, जरियान एहतनाम हो, मुझे कॉल करें। नीचे मेरा नंबर है, मुझे कॉल करें, मशवरा करें। सदके दिल से दोस्तों, सदके दिल से अल्लाह के नज़दीक अच्छे से अच्छी मेडिसिन बना के दूँगा। आप मायूस नहीं होंगे। और जो लोग मुझसे दवा खा के ठीक हो चुके हैं, मैं उनको बताता चलूँ, हमने सिर्फ दवा दी थी, शफा देने वाली अल्लाह की ज़ात थी। मेरी पूरी वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह आप पर अपना लाखों करम अता फरमाए। दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ा करें, नमाज पढ़ा करें, 5 वक्त की नमाज पढ़ें, दरूद पढ़ा करें, बावुज़ू रहने की कोशिश किया करें। अल्लाह ताला आप पर करम अता फरमाए। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।